Hi everyone, welcome everyone to my new video। और आज की वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाली हूँ कि देखो सर्दी आ चुकी है। जैसे कि आप लोग सबको पता है सर्दी आ चुकी है और धीरे धीरे ज्यादा हो रही है। तो सर्दी में बहुत सारे लोगों को ये प्रॉब्लम होती है कि उनकी नाक बंद हो जाती है, उनको सर्दी वगैरह लगना स्टार्ट हो जाती है, कोल्ड एंड कफ ये सब चीजें स्टार्ट हो जाती है। कुछ लोगों को ब्रीदिंग में भी प्रॉब्लम्स होती है। तो मैं आज उसी की सोल्यूशन लेके आई हूँ। मैं बताने वाली हूँ कि ड्यूरिंग दिस सर्दी इस 3 महीनों में आपको कौन कौन सी चीजें हैं जो फॉलो करनी है, जिससे कि आपकी जो नाक बंद एंड ऑल प्रॉब्लम्स, ये ब्रीदिंग में प्रॉब्लम, ये सारी चीजें ना हो, आप एकदम स्वस्थ और अच्छे से रह सको। ठीक है, तो चलो विदाउट फर्दर डू लेट्स गेट स्टार्टेड टुडेस वीडियो। और अगर उससे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है ना, तो प्लीज मेरी रिक्वेस्ट है कि प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लो। चलो विदाउट फर्दर डू लेट्स गेट स्टार्टेड। सो गाइज, सबसे पहली थिंग बात करते हैं कि मुझे क्या परेशानी होती है। देखो कि गाइज, मुझे अस्थमा की प्रॉब्लम है। ओके, आई हैव अस्थमा प्रॉब्लम। सो अस्थमा की प्रॉब्लम की वजह से मुझे सर्दी बहुत जल्दी लगती है और मुझे सांस लेने में तकलीफ भी बहुत जल्दी शुरू हो जाती है और मेरे नाक बंद ये सब चीजें भी बहुत जल्दी शुरू हो जाती है। और मुझे एलर्जेटिक प्रॉब्लम भी है, जिस वजह से भी मुझे बहुत सारी परेशानियां होती है। लेकिन मैं कैसे अपने आप को ठीक रखती हूँ इस विंटर सीजन में, कैसे अपने आप को फिट रखती हूँ, वो ही मैं आपके साथ आज शेयर करने वाली हूँ। तो चलो सबसे पहले बात कर लेते हैं हमारी फर्स्ट पॉइंट के बारे में। तो हमारी फर्स्ट जो पॉइंट है वो ये है कि कॉमन कोल्ड, जो कॉमन सर्दी होती है ना, जो कोल्ड एंड कफ होती है, उसको आप कैसे उसके साथ लड़ोगे। ठीक है, तो सबसे पहली चीज जो सबसे पहले आपको सुबह नींद से उठने के बाद करनी है, आपको 1 ग्लास वार्म वाटर में थोड़ी सी लेमन एंड थोड़ी सी हनी डाल के आपको उसको घोल के पी लेना है। अब बहुत सारे लोगों को ये पता है कि ये जो लेमन एंड हनी की मिक्सर होती है, इससे जो है वेट लॉस होता है। तो गाइस, इससे कोई मैजिकल वाली वेट लॉस नहीं होती है, और जो भी वेट लॉस इससे होती है थोड़ी बहुत, वो हेल्थी वेट लॉस है। तो अगर आप डेली लोगे तो आपकी वेट में भी ये बहुत ज्यादा इफेक्ट डालेगा, आपकी पेट की सारी परेशानियों को भी ये ठीक करेगी, और उसके साथ साथ आपकी जो सर्दी लगने की बार बार प्रॉब्लम है उसको भी ये सही करती है। अभी आते हैं हमारी नेक्स्ट पॉइंट, मतलब नेक्स्ट जो सोल्यूशन है उसमें। तो नेक्स्ट सोल्यूशन है टर्मरिक। जी हाँ, हल्दी। आप हर रोज हल्दी वाली दूध ले सकते हो। रात को सोने से पहले आपको हल्दी वाली जो दूध है वो लेना है। उसके लिए आपको क्या करनी है, 1 ग्लास जो दूध है उसको बॉईल करनी है, एंड बॉईल होते टाइम में उसमें आपको 1 चम्मच हल्दी डालनी है। आप घर में खाने वाली हल्दी भी जो बाजार से मिलती है वो डाल सकते हो, या फिर जो कच्ची वाली हल्दी है उसको पीस के भी उसकी 1 चम्मच डाल सकते हो। और फिर उस वाली जो दूध है वो उस वाली 1 ग्लास दूध को आपको जब वार्म दूध हो वो तब पीना है, उसको ठंडा करके नहीं पीना है। ठीक है, उसको वार्म रख के पीना है। अभी आते हैं हमारी नेक्स्ट चीज में। नेक्स्ट चीज ये है कि अगर आपको बहुत ही ज्यादा एक्सट्रीम लेवल पे परेशानी है सर्दी लगने की, तो आपको एक चीज और करनी है, वो है गार्लिक। आप अपने जो भी खाना आप खा रहे हो उसमें गार्लिक की जो गार्लिक और जो जिंजर है, इन दोनों की जो मतलब यूज है वो थोड़ी सी बढ़ा दो। ठीक है, थोड़ी सी ज्यादा करने लग जाओ, जिससे भी आपको इसमें फर्क दिखेगी। अभी नेक्स्ट चीज बात करते हैं। नेक्स्ट चीज है सिनेमन। सिनेमन जो है, सिनेमन भी बहुत अच्छा होता है। आप सिनेमन पाउडर खरीद सकते हो या घर में भी उसकी पाउडर बना सकते हो, और उसको भी किसी भी ड्रिंक में या किसी भी खाने में आप यूज कर सकते हो, जिससे भी आपको बहुत ज्यादा फायदा मिलने वाली है, एंड जिससे भी आपकी जो ये सर्दी लगने की जो प्रॉब्लम है उसमें इसकी आपको राहत मिल सकती है। और एक चीज है, वो है जो गले में खराश वगैरह होती है ना, उसके लिए वो है हनी। आप हर रोज 1 चम्मच हनी नहाने के बाद ले सकते हो, जिससे जो नहाने के बाद की थोड़ी बहुत जो पानी हमारे पोर्स में बच जाते हैं, जिससे भी कभी कभार कुछ लोगों को ठंडी सर्दी लग जाती है, तो उससे भी आप बच जाओगे। तो ठीक है, अभी बात करते हैं हमारी नेक्स्ट पॉइंट के बारे में। अगर आपको सांस लेने में दिक्कत है तो ये जो पॉइंट है हमारी, वो ब्रीदिंग प्रॉब्लम के बारे में है। अगर आपको सांस लेने में बहुत ज्यादा प्रॉब्लम्स होती है, नाक बंद रहती है आपकी हमेशा, आपको सांस अंदर लेने में बहुत दिक्कत होती है, उस केस में आप एक काम कर सकते हो, वो ये कि आप जो
पानी है, मतलब एक बर्तन लो, एक कटोरी लो, उसमें 1 कटोरी पानी को उबालो एंड पानी को उबालते टाइम उसमें थोड़ी सी लेमन दे दो एंड उस लेमन वाली जो पानी है उसमें थोड़ी 1 चम्मच हल्दी दे दो एंड उसके बाद उसको अच्छे से उबालो एंड उससे जो स्टीम निकलेगी, उस स्टीम को अपने नाक से अंदर लेने की कोशिश करो या अपने मुंह से अंदर लेने की कोशिश करो। ठीक है, ये आपको दिन में 2 बार करनी है, जिससे आपके जो नाक के जो प्रॉब्लम्स है, नाक बंद वगैरह, ये सारी चीजें खुल जाएगी और आपको परेशानी, जो आपकी दिक्कत है सांस लेने में, वो ठीक हो जाएगी। सेकंड थिंग और एक आती है, वो और एक रेमेडी है, वो बहुत अच्छी है। वो ये है कि आप जो कलौंजी है, जो कलौंजी आप खाने में यूज करते हो, वो कलौंजी को आप एक अच्छी वाली किसी भी कपड़े में लो, एक अच्छे कपड़े में लेके उसकी एक डोसा बना लो। ठीक है, अब क्या बोलो, पोटली सा बना लो एंड उस पोटली को सूंघो, अपने नाक के पास ले जाके उसको ब्रीथ करने की कोशिश करो, उससे सांस लेने की कोशिश करो, जिससे आपको थोड़ी बहुत छींक वगैरह होगी, लेकिन आपकी जो नाक है वो साफ हो जाएगी और आपकी नाक जो है वो खुल जाएगी। रेमेडीज के बारे में तो मैंने बता दिया है कि क्या क्या रेमेडीज आप यूज कर सकते हो, लेकिन अब कुछ बेसिक वार्निंग्स मैं दे देती हूँ जो आपको ड्यूरिंग दिस विंटर बिल्कुल माननी है और ड्यूरिंग दिस विंटर ये सारी चीजें आपको फॉलो भी करनी है। तो वो ये है कि ड्यूरिंग दिस विंटर आपको ध्यान रखना है कि आप ज्यादा ठंडी में पतले कपड़े पहन के बाहर ना जाओ। ठीक है, थोड़ी जो धूप की गर्मी है, जो कि सुबह 6 बजे से 8 बजे तक जो धूप आती है, उसमें थोड़ी जाया करो। और सेकंड थिंग थर्ड थिंग और एक चीज है, वो ये कि आप जो अपनी हेयर वॉश वगैरह करते हो ना, वो हेयर वॉश आप दिन में वीक में हर रोज ना करो। ठीक है, वीक में या 3 दिन कर लो या 2 दिन कर लो, लेकिन जब कड़कड़ाती धूप हो, बाहर बहुत ज्यादा धूप हो, क्या बोलूं मैं, बारिश जैसी वेदर ना हो, ठीक है, धूप हो बाहर, तभी आप वो शैम्पू वगैरह किया करो। ठीक है, जो कि मैं खुद भी फॉलो करती हूँ। अभी नेक्स्ट आती है कि और कौन सी चीज, हमेशा ठंडी में जाने से पहले जैकेट पहना करो। कहाँ पर किस लेवल पे ठंडी है, उसके हिसाब से जैकेट्स पहना करो। और जब आप बाहर जा रहे हो, अगर आप स्कूटी चला रहे हो या साइकिल चला रहे हो या फिर बाइक चला रहे हो, तो हमेशा अपने कानों को हेडफोन या कानों में जो लगाने वाली आती है, उससे अपने कानों को कवर कर लो एंड देन, और उसके साथ साथ अपने फेस पे मास्क भी लगाया करो, जो अभी बहुत कंपलसरी है, और मास्क से आप ठंडी से भी बच सकते हो। तो ये सारी लगा के आप बाहर जाया करो, जिससे आपकी ठंडी में प्रॉब्लम नहीं होगी और बहुत जल्दी आपको ठंडी नहीं लगेगी। सो गाइस, ये थी आज की पूरी वीडियो। आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी तो लाइक भी दे देना और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब भी कर देना। और एक चीज, मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लो, वहां पे मेरी सारी जो अपडेट्स होती है, मेरे चैनल की अपडेट्स, मेरी डेली लाइफ की अपडेट्स, सारी चीजें वहां पे पोस्ट होती है पहले, तो आप वहां पे मुझे फॉलो कर सकते हो। मेरी जो इंस्टाग्राम आईडी है वो यहाँ पे है, जो है Priya/Bhattacharya and 143. Please follow me. Okay. Thank you so much. Bye bye. Love you all guys. Take care.